करम वाले असां मुखालफत की टेंशन कदी नहीं लई, बल्कि रब का शुक्र अदा करते हो ना, क्योंकि मुखालफत इस चीज की दलील होंदी है कि तुहाडे अंदर कोई गल है। ते बाकी जेडे हुण टाउ टाउ करते पे ने, अज ते टाउ टाउ नहीं कर रहे, ये साडे जवाले च भी टाउ टाउ करते हैं। ते हुण जरा चीकां तां निकलदियां पईयां, हुण चढ़ाई ज्यादा है, समझिया। करम वाले असां मुखालफत की टेंशन कदी नहीं लई, बल्कि रब का शुक्र अदा करते हो ना, क्योंकि मुखालफत